गाड़ी चेक कर रहे हो भाई? ये हमारा दिस इज द पोजीशन ऑफ। हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है सब खैर खैरियत से हो। तो यार आज है 13 अगस्त की रात। तो 12 के बाद आतिशबाजी होती है 14 अगस्त की। आप लोगों को पता है 14 अगस्त को क्या हुआ था? पाकिस्तान आज़ाद हुआ था भाई। तो बस ये सीन है। आज 13 अगस्त है तो हम लोग रात को बाहर निकलेंगे तो वो सारा जो माहौल है सब कुछ पूम पूम की आवाज़ सब आप लोग सुनोगे। तो इस व्लॉग में इंशाल्लाह सब कुछ कवर करेंगे। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब खैर खैरियत से हो। तो यार चैनल पे नए हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब ज़रूर करो। ओके, और चलो नमाज का टाइम है, अजानें हो रही हैं तो व्लॉग नहीं करते गुनाह होता है। तो क्या नाम है, नमाज पढ़ के फिर मैं आप लोगों से मिलता हूँ। थोड़ा गाड़ी माड़ी को भी थोड़ा प्यारा करते हैं, झंडे मंडे लगाते हैं, सही है? तो फिर मिलता हूँ आपसे 2000 years later। अच्छा तो भाई बस सीने से है कि बस घर से तो निकल गए हैं। देखो झंडा, तो रुको दो इधर, इस गाड़ी के पीछे लगाएंगे, पकड़ो। दाजमा मामा दे, ये मेरा मामू है। दाजमा मामा दे, उर्दू में बोलता हूँ दाजमा। ये मेरा मामू है, ये गाड़ी है ये भी हमारे साथ जा रहा है मांडो का। ये बोलना ये कौन है? तो चलो फिर जाते हैं, फिर मैं आप लोगों को बताता हूँ। ठीक है टिशू, गाड़ी चेक कर रहे हो भाई? ये हमारी स्नो बेयर है, हमारा स्नो बेयर। तो अभी ये लोग झंडा मंडा ऊपर लगा रहे हैं ना, सॉरी झंडा। तो फिर झंडा लगा के फिर ये गाड़ी की लुक बराबर हो जाएगी।
सोचो तो अपनी पैसा तुम्हें मिलेगी। ना ना जय जय फंस गए यार, रश में फंस गए हैं। देखो आगे भी पीछे भी सारी रश है। फंस गए, रश में फंस गए, बहुत ख़राब तरीके से फंस गए। ये देखो बड़ी गंदी स्टक है यार गाड़ियाँ। हम थोड़े आगे गए जाते हैं, ये कि जिधर वो आतिशबाजी हुई थी ना, आतिशबाजी तो मिस हो गई है, तो दूर से बनाई है थोड़ी बहुत, इसकी वजह से मिस हुई है। रश देख लो, इसकी वजह से आतिशबाजी हमसे मिस हो गई। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? दिस इज़ द पोजीशन ऑफ HBK। इधर अभी बहुत प्यारी आतिशबाजी हुई थी, वो मिस हो गई। उसकी मैंने रास्ते में क्लिप बना दी थी, फिर वो क्लिप देख। ये आम दिनों में तो इतनी रश नहीं होती है HBK में। आज ये देखो सारे वो फजूल लोग आए हुए हैं, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, सारा मज़ा ही ख़राब कर रहा है। $2,000 years later. A few moments later. तो यार बस घर आ गए थे, बहुत ज़्यादा कुड़ गए थे यार, सच बताऊँ। आप लोग ब्लॉग देख रहे होंगे, आपके लोग कहेंगे कि इसको मज़ा आ रहा था, तो एंजॉय कर रहा है, गाड़ी से बाहर निकल रहा है, रौनक देख रहा है। खुद सच बताऊँ ना, मज़ा बिल्कुल भी नहीं आया। इंशाल्लाह ये लाइफ की आखिरी दफ़ा थी 14 अगस्त। यार कुड़ गए हैं, सच बताऊँ। आप लोग कह रहे हैं मज़ा आ रहा है, खो मज़ा नहीं आ रहा होता है, वो हम लोग बढ़ जाते हैं इस रश में। बहुत ज़्यादा बुरा हाल था, ऊपर से एक्सीडेंट जितने ज़्यादा थे, वो बहुत बुरा हाल था। रश भी थी, वो रश अगर वो चलती हुई तो वो गुजारा हो जाता है, वो स्टक रश बिल्कुल गुजारा नहीं होता। एसी भी ऑन था, शीशे खोले थे, वो हम लोग बाहर निकले हुए थे, तो एसी तो बिल्कुल मतलब काम नहीं कर रहा था, पसीनों से बुरा हाल था। तो बस ये आखिरी दफ़ा थी यार, इस बार गया हूँ क्योंकि आप लोगों को कंटेंट देना था। और कुछ लोग आउट ऑफ मतलब पेशावर से बाहर की जो सिटीज़ में रहते हैं, मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, तो उन लोगों को पेशावर का हाल भी बताना था कि क्या हाल होता है। हर जगह ये हाल होता है, मुझे पता है। 14 अगस्त थी, तो बस सच बताऊँ माई सेल्फ मुझे मज़ा नहीं आया। पिछले साल भी नहीं आया था, इस साल इसलिए गया हूँ कि आप लोगों को ज़रा पता चले। तो बस ये था आज का व्लॉग। उम्मीद है आप लोगों को व्लॉग पसंद आएगा, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।